हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में मैं आपको इन ऑर्डर टू और यूज टू के बारे में बताना चाहती हूँ। इन ऑर्डर टू का हम यूज कर सकते हैं का मतलब क्या होता है। ताजू लाइक आई वेंट टू द पार्क इन ऑर्डर टू सी बर्ड्स। मैं पार्क में गई क्या देखने के लिए, मैनी बर्ड्स। ओके, सो इन ऑर्डर टू का ऐसे यूज कर सकते हैं। और यूज टू का मतलब होता है जैसे कि कोई चीज हम प्रीवियस डेज में करते होते थे। लाइक हम like people used to eat edible food in previous days, but nowadays they mostly like junk food. So that's how we can use this word. Okay, so nextly I think यूज टू की जगह या यूज टू की जगह हम वुड भी यूज कर सकते हैं। ओके, सो बट अगर हम यूज टू का यूज करेंगे तो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। सो दैट्स व्हाट आई वांट टू शेयर इन दिस वीडियो। और हमें अगर हम चाहते हैं कि हमारी स्पीकिंग में फ्लेक्सिबिलिटी आए तो हमें इन ऑर्डर टू और यूज टू का ऐसे ही यूज करना पड़ेगा। और ये बहुत ही इफेक्टिव होता है अगर हम दिस टाइप ऑफ अगर हम ऐसे वर्ड्स जो है हमारे स्पीकिंग में यूज करेंगे। सो that's what I want to share in my video. So please subscribe my channel if you like this video, and I will upload another videos related to these type of things in my upcoming videos. So please subscribe my channel. Thank you so much. Thank you.